नमस्कार दोस्तों, मैं कुसुम आपके चैनल कुसुम के सपोर्ट टीचिंग में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज हम एक नई चैप्टर आप सबको सिखाने वाली हूँ और इस चैप्टर में हम आपको सिखाएंगे इंग्लिश पढ़ना, लिखना और बोलना। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि 3rd क्लास की इंग्लिश की इंटरनेशनल लेवल की बुक्स है। तो जैसे कि कोई भी बच्चा पढ़ रहा है या फिर आप पढ़ना चाहते हैं तो पहले आप स्टोरी को समझिए और इंग्लिश के जितने भी नए वर्ड्स आ रहे हैं उनको 1-2 बार पढ़ने की प्रैक्टिस करिए। उसके बाद सारी चीज़ें आपको धीरे धीरे समझ में आने लग जाएंगी। पहले कुछ दिन आपको बहुत टफ लगेगा, लेकिन धीरे धीरे ईजिली जब समझ में आने लगेगी तो आपको स्टोरी पढ़ने में बहुत मज़ा आएगा और मतलब इंग्लिश सीखने और बोलने में बहुत मज़ा आएगा। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। स्ट्रेंज साउंड। ठीक है, तो हमारे जो टॉपिक है वो उसका नाम है स्ट्रेंज साउंड। स्ट्रेंज मीन्स होता है कि अजीब या तो अजीब। ठीक है, और साउंड्स मतलब होता है ध्वनि या आवाज़। ठीक है, तो कैसी आवाज़ है? अजीब आवाज़ है। तो अजीब आवाज़ क्या है उसी के बारे में सीखेंगे। मतलब इस पे कौन सी कहानी बनी हुई है, मतलब इसमें क्या बताया गया है, क्या दिखाया गया है, वो सारी चीज़ें आपको पढ़ने को मिलेगा। ठीक है, चलिए हम स्टार्ट करते हैं, आगे देखते हैं। तो हाँ, सबसे पहले हम आपको बता दें कि आप लोग प्लीज़ आप लोग हमारा सपोर्ट करिए। मतलब वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए। जैसे भी जितने भी रिलेटिव हैं, आपके छोटे भाई बहन हैं, कोई भी अगर पढ़ रहा है तो उनको वीडियो जरूर भेजिए, वो देखें और वो सीख सकें। ठीक है, तो इंग्लिश वर्ड्स जो होते हैं हर चैप्टर में होते हैं। जैसे इंग्लिश मीडियम में पढ़ने वाले बच्चों को बहुत ज़्यादा दिक्कत ये होती है कि उनको वोकैबुलरी जानना ज़्यादा ज़रूरी है। तो वोकैबुलरी के लिए मैं बोलूँगी आप वीडियो को सेंड कर दीजिए आपके छोटे भाई बहन, बड़े भाई बहन, और उनको बोलिए कि वो वीडियो को केवल चालू करके 1 या 2 बार जरूर देखें। और चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम हमेशा इसी तरह के हर क्लास की जो भी हमारे पास बुक अवेलेबल है, और आप चाहें तो नाम कमेंट कर सकते हैं, तो मैं उस पर वीडियो बनाऊंगी। उस तरह की बुक्स लेके, आपकी बुक लेके बना के भेज दूंगी। तो आप हमेशा क्या करते हैं कि कमेंट नहीं करते हैं और वीडियो को शेयर नहीं करते हैं, वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। तो प्लीज़ आप लोग करिए। बाकी तो मैं इधर से आपके लिए बहुत ज़्यादा ही मेहनत करने की कोशिश कर रही हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले हम आपको हिंदी में इस स्टोरी को बता देते हैं। आप हिंदी में स्टोरी को जान लीजिए, उसके बाद फिर इंग्लिश में पढ़ेंगे। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं। तो अजीब आवाज़ है, जैसे मैंने बताया कि चैप्टर का नाम है स्ट्रेंज साउंड, उसका मतलब होता है अजीब आवाज़ें। तो चलिए देखते हैं कि क्या है उसमें। तो उठो, माया ने मेई को कहते सुना। मतलब इस चैप्टर में एक माया है और एक मेई है। तो माया ने मेई को कहते हुए सुना, मतलब मेई ने कहा माया से कि माया उठो। बाया और मेई है, सॉरी 2 लोग हैं। तो बाया ने मेई को कहते ये सुना कि बाया उठो। तो जैसे कि इस चैप्टर में जो मेई है, मेई बाया से बोलती है कि बाया उठ जाओ। तो बाया ने अपनी आंखें खोलती हैं, हम कहाँ हैं। अब जब बाया सो रही होती है, लेकिन जब वो आंखें खोलती तो पूछती है हम कहाँ हैं, क्या तुम्हें याद नहीं है। तो मेई बोलती है क्या तुमको याद नहीं है। बाया ने याद करने की कोशिश की। अब बाया याद करने की कोशिश करती हैं कि उसने पिछले दिन क्या किया था। ठीक है, तो बाया याद करने की कोशिश करती हैं कि उन्होंने पिछले दिन क्या किया था। उसे याद आया कि उसकी माँ ने उसे कहा था कि हम एक अद्भुत जगह जा रहे हैं, अगर हम सभी अभी निकलेंगे तो रात तक वहाँ पहुँच जाएंगे। और वहाँ जाते समय उसकी माँ ने उन्हें उस जगह का नाम भी बताया था, लेकिन बाया सो गई, इसलिए उन्हें याद नहीं आ सका है। यह जगह एल से शुरू होता है। बाया ने सोचा नहीं, डब्ल्यू से। मतलब बाया सोचने की कोशिश करती हैं कि उनको उनकी माँ ने बताया था कि हम एक अद्भुत जगह जा रहे हैं और वहाँ पे अगर हम अभी रात को ही निकलेंगे तो सुबह तक पहुँच जाएंगे। और उनको ये भी याद है कि उनकी माँ ने उनको ये बोला था कि अरे उस जगह का नाम एन या डब्ल्यू से शुरू होता है, एल या डब्ल्यू से। तो वो सोच रही होती हैं अभी तक, तभी उसे धीमी सी सीटी की आवाज़ सुनाई देती है। यह बहुत ही सुंदर आवाज़ थी, लेकिन साथ ही अजीब भी थी। वह जांच करने के लिए बांस की झोपड़ी के बरामदे में भागी। झोपड़ी एक बगीचे से घिरी हुई थी, जहाँ 5 मुर्गियाँ एक सीधी रेखा में चल रही थी। लेकिन नहीं, यह
कोई उस ऐसी आवाज़ नहीं थी जो वे निकालती हैं। मतलब जो चींटियाँ चल रही थी तो वो उनके ये कहने का मतलब है कि वो जो आवाज़ थी वो मुर्गियाँ नहीं निकाल रही थी। फिर बाया ने इसे फिर से सुना। वह उस जगह की ओर मुड़ी जहाँ से आवाज़ आ रही थी, लेकिन उन्हें कोई पक्षी या जानवर दिखाई नहीं दिया। मैं बरामदे में आ गई। क्या तुमने सुना है? बाया ने पूछा। वह क्या था? मैं मुस्कुराया। मुझे लगता है कि हमारे गाइड कोंग किमेनभा आपको यह समझा सकते हैं। हाँ, यही था, कोंग थोंगी। यह जगह कोंग थोंग है, बाया ने कहा। कोंग थोंग नाश्ते के तुरंत बाद आ गई। हमारे गांव के दौरे के लिए तैयार हो? उसने मुस्कुराते हुए पूछा। चलते चलते बाया ने चारों ओर देखा। वे एक पहाड़ पर थे और चारों ओर हरे भरे जंगल थे। नीचे की घाटी धुंध से ढकी हुई थी और बहते पानी की आवाज आ रही थी। पेड़ों पर बैठे पक्षी लगातार चहचहा रहे थे, लेकिन उनमें से एक भी चहचहाहट उस रहस्यमय सीटी जैसी नहीं थी जो उसने पहले सुनी थी। कोंग किमेनभा, क्या मैं आपसे पूछ सकती हूँ? लेकिन फिर से रहस्यमय आवाज ने उन्हें फिर से ही बीच में ही रोक दिया और फिर उसे चारों तरफ से सीटियां आती हुई सुनाई दी। कोंग किमेनभा ने हंसना शुरू कर दिया। आप कुछ ध्वनि के बारे में पूछना चाहते हैं, है ना? अच्छा, मैं तुमसे एक सवाल पूछता हूँ। लोग तुम्हें क्या कहकर बुलाते हैं? वयासु कोंग मामने। और आपके दोस्त आपको क्या कहकर बुलाते हैं? बाया। तो अगर वे आपको बुलाना चाहते हैं तो वे चिल्लाते हैं बाया बाया। बाया ने सिर हिलाया। हाँ, ये सीटियाँ हमारे नाम हैं। शब्दों के बजाय हम एक दूसरे को बुलाने के लिए ध्वनि का उपयोग करते हैं, बाया हकलाते हुए बोली। लेकिन आपका नाम किमेनभा है। कोंग किमेनभा ने हंसते हुए कहा। अगर हम जंगल में या खेतों में हैं तो हम अपना नाम चिल्लाते हुए नहीं सुन सकते क्योंकि यह बहुत दूर है, लेकिन हम हमेशा अपना संगीतमय नाम सुनते हैं। वे हमारे नाम की सीटी नहीं बजा सकते, इसलिए यह हमारे लिए संवाद करने का गुप्त तरीका भी है। कोंग किमेनभा ने सीटी बजाकर कहा। इसे आजमाओ। बाया ने कोशिश की, लेकिन वह धुन नहीं बजा सकी। फिर कोंग किमेनभा ने एक छोटी सी धुन बजाई। वह नाम किसका था? बाया ने पूछा। मेरा। कोंग किमेनभा ने कहा। आपके पास दो नाम है, एक पूरा नाम और एक छोटा सा नाम, एक लंबी और एक छोटी सी धुन, और तुम्हारा भी मेरे जैसा एक तीसरा नाम है, शब्दों के साथ, बाया ने कहा। सही। कोंग किमेनभा ने कहा। क्या मेरा भी आपके जैसा कोई संगीतमय नाम हो सकता है? कोंग किमेनभा ने अपना सिर हिलाया। आपका नाम संगीत में तभी हो सकता है जब आप इस गांव में पैदा हुए हों। जब बच्चा पैदा होता है तो माँ बच्चे को देखती है और उसके दिमाग में जो गाना आता है उसे सीटी बजाकर सुनाती है। इसे सुर कहते हैं। हम सुर को माँ के प्रेम गीत के रूप में मानते हैं। तभी गांव के अन्य सीटियों की धुनों की आवाज़ गूंजने लगी। उन्होंने कहा, वहाँ बहुत सारी धुन है और दूर से देखने पर वे सभी सीटी की तरह लगती हैं। हाँ, प्रत्येक व्यक्ति के लिए एक अनूठी धुन, इसलिए कांगुन है। कोंग किमेनभा ने कहा। इसे सीटी बजाने वाला गांव कहा जाता है। कृपया अपना नाम सीटी बजाना सिखाएं। अपने नाम का सीटी बजाना सिखाएं, बाया ने कहा। मैं कोशिश करूंगा, लेकिन कोंग किमेनभा ने वादा किया। ये रही हिंदी पीडीएफ। अब चलिए, तो अब स्टोरी तो मैंने हिंदी में पीडीएफ दे दिया, अब स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि हमारे पास कमेंट आया था कि मैम आप पीडीएफ दे दीजिए, तो हमारे पास पीडीएफ नहीं है अभी, लेकिन ये देसी पीडीएफ है तो इसको मैं आपके लिए लाने की कोशिश करती हूँ। अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 6th चैप्टर है इंग्लिश की
इंटरनेशनल बुक्स की और स्ट्रेंज साउंड अजीब आवाज़ें। तो वीडियो को अब स्टार्ट चैप्टर पढ़ते हैं, देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। तो देखिए, ये हैं मेई जो सो रही, ये है बाया सो रही हैं। तो वेक अप उठो, वेक अप मीन्स होता है उठो। बाया हियर, बाया ने सुना। मेई से, मेई को कहते हुए, ठीक है, मेई को कहते हुए बाया ने सुना कि बाया उठो। बाया ओपन हर आइज, ये बाया अपनी ओपन करती हैं, खोलती हैं, हर आई अपनी आंखों को, ठीक है, अपनी आइज आंखों को वो खोलती हैं। वेयर आर वी, वेयर कहाँ, आर हैं वी हम कहाँ हैं। डोंट यू रिमेंबर, डोंट यू क्या तुमको याद नहीं है, रिमेंबर क्या तुम्हें याद नहीं है। तो बाया बोलती हैं कि क्या तुम्हें याद नहीं है, मेई को सॉरी मेई बोलती हैं बाया से क्या तुम्हें याद नहीं है। बाया ट्राइड टू रिकॉल, बाया ट्राइड करती हैं, कोशिश करते हैं टू रिकॉल याद करने की। वॉट शी डिड द डे बिफोर, वॉट यानी का, शी वह, डिड की थी, द डे बिफोर मतलब वो कल क्या की थी, ठीक है, तो वो कल क्या की थी वो याद करने की कोशिश करती। शी रिमेंबर्ड हर मदर सेइंग, शी यानी उन्हें रिमेंबर याद आया कि हर मदर उनकी माँ ने सेइंग कह रही थी, उन्हें याद आया कि उनकी माँ तो बोल रही थी कि वी आर गोइंग टू अ वंडरफुल प्लेस। वी यानी हम, आर हैं, गोइंग जा रहे हैं, टू एक वंडरफुल यानी अद्भुत, प्लेस स्थान पे, ठीक है। तो उनकी माँ कल बोल रही थी कि हम लोग एक अद्भुत जगह पे जा रहे हैं। इफ़ वी लीव नाउ वी विल गेट देयर बाय नाइट टाइम। इफ़ यानी हम, अरे सॉरी यदि, वी हम लीव यानी निकलते हैं, नाउ अब, यदि हम अभी निकलते हैं तो वी विल गेट, विल हम, विल गेट यानी पहुंच जाएंगे, देयर वहाँ, बाय नाइट टाइम मतलब रात तक हम वहाँ पे पहुँच जाएंगे। जैसे कि जब हम अभी निकलेंगे तो वहाँ रात भर में पहुँच जाएंगे। वाइल ड्राइविंग देयर, वाइल ड्राइविंग देयर मतलब वहाँ जाते हुए, ठीक है, वाइल ड्राइविंग यानी जाते हुए। हर मदर टोल्ड हर नेम ऑफ द प्लेस, हर मदर उन्होंने, टोल्ड बताया था, हर उनको, द नेम हर मदर टोल्ड उसकी माँ ने बताया था, हर उसको, द नेम ऑफ द प्लेस यानी स्थान का नाम, द नेम यानी नाम, ऑफ द प्लेस मतलब स्थान का नाम उनकी माँ ने बताया था। बट लेकिन बाया फेल स्लीप, लेकिन बाया फेल स्लीप यानी सो गई थी। सो शी इसलिए वह, कुडंट रिमेंबर वह उसे याद नहीं कर पा रही थी, इसलिए वह याद नहीं कर पा रही थी। द प्लेस स्टार्टेड विद एल, थॉट बाया नो, डब्ल्यू तो बाया ने सोचा कि जो स्थान का नाम वो एल से शुरू होता है या फिर नहीं डब्ल्यू से शुरू होता है। तो मतलब वो अभी सोच रही है कि शायद स्थान का नाम एल से शुरू होता है, नहीं, फिर बोलती है नहीं ये डब्ल्यू से शुरू होता है। अब देखिए आगे देखते हैं कि देयर शी हियर्ड ए लोश whistles. It was a very beautiful sound but distant at the same time. Then तब she वह heard सुनती है, एलो धीमी सी, एक धीमी सी विशल यानी सीटी की आवाज़, ठीक है, तो एक धीमी सी सीटी की आवाज़ सुनती है। इट वॉज यह वॉज था, एक वेरी बहुत ब्यूटीफुल सुंदर साउंड आवाज़, ये एक बहुत ही सुंदर आवाज़ थी। बट लेकिन स्ट्रेंज एट द सेम टाइम, लेकिन यह स्ट्रेंज थी, अजीब थी। एट द सेम टाइम मतलब वो अजीब आवाज़ भी थी, वो सुंदर तो थी लेकिन अजीब भी थी। शी रन आउट टू द वरांदा ऑफ द बम्बूज हट इन इन्वेस्टिगेट। सी यानी रन शी वह रन आउट भागी, टू द वरांदा वरांदे में भागी, जिसे वरांदा होता है तो उसी को बोला जाता है वरांदे में भागी। ऑफ द बम्बू हट मतलब बांस की झोपड़ी के वरांदे में भागी गई। टू इन्वेस्टिगेट यानी कि जांच करने के लिए, वो उसके तो जांच करने के लिए वो बरामदे में गई जो बांस की झोपड़ी की बनी हुई थी। बांस की झोपड़ी की बरामदे में जांच करने के लिए गई। द हट वॉज सराउंडेड बाई अ गार्डन, जो हट यानी झोपड़ी थी, सराउंडेड घिरी हुई थी, बाई अ गार्डन एक बगीचे से।
वेयर 5 हैन मार्च इन स्ट्रेट लाइन। वेयर यानी जहाँ पे 5 यानी 5 हैन मुर्गियाँ, मार्च यानी चल रही थी, इन ए स्ट्रेट लाइन सीधी लाइन में चल रही थी, बट लेकिन, नो नहीं, इट वॉज यह था, नहीं, इट वॉजंट ए साउंड यह ऐसी ध्वनि नहीं थी, दैट दे मेक जो वे बना रही थी, मतलब कर रही थी, जो वे ध्वनि निकाल रही थी वह ऐसी आवाज़ नहीं थी। देन बाया हियर इट अगेन, तब बाया ने उसको फिर सुना। शी ट्यून्ड वह ध्वनि करती है अराउंड द टू वेयर द साउंड कम फ्रॉम। शी यानी वह, टर्न टर्न यानी कि घूमती है, अराउंड उस ओर मुड़ के जाती है, वेयर जहाँ से, द साउंड कम फ्रॉम जहाँ से वो ध्वनि आ रही होती, बट लेकिन, शी कुडंट थी लेकिन वो देख नहीं पाती है, एनी बर्ड आर एनिमल मतलब उसको कोई भी या तो पक्षी या जानवर कुछ दिखाई नहीं देते हैं। मे स्टेप ऑन टू वरांदा, मे वरांदा में चली जाती है। डिड यू हियर दैट, डिड क्या, यू तुमने, हियर सुना, दैट क्या तुमने यह सुना, आस्क्ड बाया बाया ने पूछा, वॉट वॉज इट, वॉट क्या, वॉज था, इट यह क्या था। मे स्माइल मे मुस्कुराई, आई थिंक आवर गाइड कॉन्ग किमिन भा कैन एक्सप्लेन इट टू यू। आई थिंक मुझे लगता है कि हमारे जो गाइड हैं वो तुमको ये एक्सप्लेन समझा सकते हैं, तो किंग किमेनभा तुमको इसके बारे में समझा पाएंगे। यस हाँ, दैट वॉज इट, दैट यानी वह, वॉज था इट यह वह था, कोंगथोंग दिस प्लेस इज कोंगथोंग यह कोंगथोंग है यह स्थान। एक्सक्लेम्ड बाया बाया ने कहा, कोंग किमेनभा अराइव्ड जस्ट आफ्टर ब्रेकफास्ट, कोंग किमेनभा ब्रेकफास्ट के तुरंत बाद आई, रेडी फॉर ए टूर ऑफ आवर विलेज शी आस्क्ड विथ ए स्माइल, रेडी यानी कि तैयार थी, फॉर के लिए, ए टूर दौरे के लिए, ऑफ आवर विलेज वो गांव के दौरे के लिए तैयार थी, शी आस्क्ड उसने कहा, मुस्कुराते हुए उसने कहा, एज जैसे ही, दे वेयर वॉकिंग वे चल रहे थे, बाया लुक्ड अराउंड बाया चारों तरफ देखती है, दे वेयर हाई अप ऑन द माउंटेन वे माउंटेन यानी पहाड़ पर ऊपर थे, एंड सराउंडेड ग्रीन फॉरेस्ट और वे चारों तरफ से हरे जंगलों से घिरे हुए थे। द वैली बिलो वॉज कवर्ड इन मिस्ट जो घाटी थी नीचे, घाटी के नीचे मिस्ट धुंध थे, नीचे की घाटी धुंध से ढकी हुई थी, एंड देयर वॉज द साउंड ऑफ फ्लोइंग वाटर और वहाँ पे बहते हुए पानी की आवाज़ आ रही थी। द बर्ड्स in the trees chirped constantly but not a single. The birds in the tree chirped constantly but not a single chirp sound like the mysterious whistles she heard before. The birds यानी जो पक्षियाँ हैं in the tree यानी पेड़ों पर, ठीक है, पेड़ों में जो पक्षियाँ हैं chirped कर रही हैं यानी कि चहचहा रही हैं, जैसे जब चिड़िया बोलती हैं तो उनको इंग्लिश में बोलते हैं चिपड़, तो चहचहा रही हैं, चहचहाने को बोलते हैं चिपड़, और यहाँ पे ईडी है यानी कि ये पास्ट टेंस है। कॉन्स्टेंटली यानी लगातार, लगातार चिड़िया सभी चहचहा रही हैं, बट लेकिन, नॉट नहीं, एक सिंगल चिप मतलब कोई एक भी चहचहाहट की जो साउंड है, ध्वनि है, लाइक समान है, मिस्टीरियस मतलब उस जो रहस्यमयी सिटी है तो उसकी तरह, उस आवाज़ की तरह नहीं है। चिड़ियों की चहचहाहट उस रहस्यमयी आवाज़ की तरह, उस रहस्यमयी सिटी की आवाज़ की तरह नहीं है। शी हियर्ड बिफोर, शी यानी कि वह, हियर्ड जो सुनी थी, बिफोर पहले, देखिए ये पास्ट टेंस है, एडी लगाया ना, हियर्ड ना, तो जो वो पहले सुनी थी ऐसी आवाज़ वो नहीं है। कॉन्ग किमेनभा कैन आई आस्क यू, कॉन्ग किमेनभा कैन यानी कि मैं, क्या मैं सकता हूँ, आस्क यानी पूछ सकता हूँ, यू आपसे, कॉन्ग किमेनभा बोलती हैं कि क्या मैं आपसे पूछ सकता हूँ, बट शी वॉज इंटरप्टेड बाई द मिस्टीरियस साउंड अगेन, लेकिन
वह वॉइस थी इंटरप्टेड, यानी फिर उसे रोक देती है। कौन रोक देता है? मिस्टीरियस साउंड, वो जो रहस्यमयी आवाज़ थी उन्होंने फिर से अगेन यानी फिर से रोक देती है। मतलब इसी बीच क्या होती है कि वही ध्वनि फिर से आ जाती है, इसलिए वो रुक जाती है, मतलब उसको इंटरप्टेड हो जाती है, मतलब रोक दी जाती है। एंड अगेन यानी और फिर, मतलब अभी क्या होता है कि वो जो ध्वनि बोल आवाज़ आ रही थी, सीटी की आवाज़ आ रही थी, वो फिर से आने लगी अभी। नाउ लेकिन शी हियर्ड विशेल्स कमिंग फ्रॉम ऑल डायरेक्शन। नाउ यानी अब, शी वह हियर सुनती है, विशेल्स यानी वो सीटी की आवाज़, कमिंग आते हुए, फ्रॉम से, ऑल सभी डायरेक्शन। अब वो सभी दिशाओं से वो ध्वनि आते हुए आने लगी। ठीक है, तो मतलब वो सुन पाती है कि वो जो सीटी की आवाज़ थी, विशल साउंड, वो आर डायरेक्शन यानी चारों तरफ से, सभी दिशाओं में से आने लगी। अब जाहिर सी बात है, जब पेड़ों में अगर कोई भी वहाँ पे जाता है, पहाड़ पे जाता है, तो ऐसा माना जाता है कि वहाँ पे जब आप कोई भी ध्वनि बोलोगे तो उन पहाड़ों में से टकरा के आपकी आवाज़ें थोड़ी देर बाद वापस आती हैं। तो देखिए इसमें ऐसा क्या है, तो आगे पता चलेगा क्या होता है। देखिए अब स्टार्ट करते हैं। कोंग किमेनभा स्टार्टेड लॉफिंग, यू वांट टू आस्क अबाउट दैट साउंड राइट। कोंग किमेनभा स्टार्टेड यानी कोंग किमेनभा स्टार्टेड यानी शुरू कर देते हैं, लॉफिंग यानी हंसने लगती हैं। कोंग किमेनभा हंसने लगती हैं। यू तुम वांट चाहती हो, टू आस्क पूछना, अबाउट के बारे में, दैट साउंड उस ध्वनि के बारे में तो पूछना चाहते हो, राइट। अच्छा, यहाँ पे राइट आप देखेंगे कि GH है, लेकिन यहाँ पे GH बीच में रहता है, जब साथ में तो साइलेंट रहता है। उसके बाद अगर T आया हो तो केवल उसको पढ़ते हैं, GH को साइलेंट रखते हैं। तो ये ध्यान देना है कि T के पहले अगर GH आए तो वो साइलेंट रहता है। देखिए राइट ना, तो कोंग की मेनभा हंसने लगती है और कहती है कि तुम उस आवाज़ के बारे में तुम पूछना चाहती हो। अच्छा सही है। बाया नोडेड, बाया बोलती हैं हाँ, वो अपनी सिर को हिलाती है, नोड करती है। नोड करने का मतलब होता है सिर को हिलाना। ये देखिए पास्ट टेंस है, ईडी लगा हुआ है, इसको बोलते हैं पार्टिसिपल भी बोलते हैं। वेल अच्छा, लेट मी आस्क यू अ क्वेश्चन, व्हाट डू पीपल कॉल यू। तो कौन की मेनबा बोलती हैं कि लेट मी मतलब मुझको, लेट यानी दो मी मुझे, आस्क पूछने दो, मुझे पूछने दो, यू तुमसे एक क्वेश्चन, तुमसे एक प्रश्न पूछने दो। और इसमें बताओ कि क्यू के बाद अगर यू हमेशा साथ में ही आता है, क्यू कहीं भी किसी भी वर्ड में अकेले नहीं आता, तो इसलिए क्यू को क्या बोलते हैं, को पढ़ते हैं। और TIO को जब टी के बाद IO लगा हो तो वो स हो जाता है, तो यहाँ पर पढ़ते हैं क्वेश्चन। तो तुम मुझसे एक प्रश्न पूछने दो। व्हाट यानी का क्या, डू पीपल यानी लोग, कॉल बुलाते हैं, यू तुमको लोग क्या बुलाते हैं, या मतलब किस नाम से बुलाते हैं, क्या कह के बुलाते हैं। बाया संकल्प ने, ठीक है, तो बोलती है बाया शकल मौनवे, तो वो बोलती हैं कि मुझे तो बाया शकल मौनवे बोलते हैं सभी, मौने। तो एंड और व्हाट डू यू फ्रेंड्स यू कॉल यू, व्हाट और व्हाट क्या, यू फ्रेंड्स तुम्हारे दोस्त तुमको क्या बुलाते हैं, तो बोलती है बाया। सो इसलिए इफ दे वांट टू कॉल यू दे साउंड्स बाया बाया, बाया नोडेड। इसीलिए जो ये तुमको बुलाते हैं बाया, दे यानी वे शाउट वे चिल्लाते हैं, बाया बाया, बाया नोडेड, क्या वे बाया बाया कह के बुलाते हैं। सो इसलिए दे या इफ यदि दे वे वांट चाहते हैं, टू कॉल बुलाना, ये तुमको बाया बोल के क्या तुमको वो बुलाना चाहते हैं, दे शाउट वे चिल्लाती है बाया बाया, बाया बोलती है नोडेड, हाँ मतलब जब वो बुलाना चाहते हैं तो वो हमें बुलाते हैं बाया बाया। तो ऐसा है। तो दीज विशल्स आर आवर नेम, दीज यानी यह, विशल्स यानी ध्वनि, आर है आवर नेम, ये ध्वनि जो है ये हमारा नाम है। इंस्टीड ऑफ वर्ड्स, इस शब्दों के बजाय वी यूज टू
So if they want to call you, they shout baya baya. इसका मतलब है कि सो मीन इसलिए, इफ यदि, देवे, वांट चाहते हैं, टू कॉल यू आपको बुलाना चाहते हैं, तो दे शाउट वे आपको चिल्लाते हैं, बाया बाया। जैसे जब कोई भी आपको बुलाना चाहते हैं तो आपका नाम शॉर्ट में लेता है, बाया बाया बोलता है, तो बाया बोलते, बाया नोडेड, बाया हाँ में नोड करते हैं यानी कि सिर को हिलाते हैं। नोडेड मीन्स होता है सिर हिलाना। These whistles are our names. Instead of words, we use tune to call each other. तो these whistles यानी कि ये जो whistles हैं, ये ध्वनियाँ हैं, ये जो आवाज़ें आ रही हैं our names, ये हमारे नाम हैं। Instead of words, instead का मतलब होता है के बजाय या फिर के बदले। Of words यानी कि शब्दों की, words मतलब शब्द, ऑफ यानी शब्दों के बजाय, वी यूज हम प्रयोग करते हैं, ट्यून ध्वनियों का, टू कॉल मतलब बुलाने के लिए, इच अदर एक दूसरे को बुलाने के लिए हम शब्दों के बजाय धुनों का उपयोग करते हैं। बाया स्टेमर्स बट योर नेम इज किमेन भा। बाया स्टेमर्स यानी कि बाया हकलाते हुए बोलते हैं। स्टेमर्ड मीन्स होता है हकलाना, जैसे बच्चे जब हकलाते हैं तो उन्हीं को बोलते हैं स्टेमर्ड। बट लेकिन योर नेम इज आपका नाम है किमेन भा। कॉन्ग किमेन भा लव्ड, कॉन्ग किमेन भा लव्ड करते हैं यानी कि हंसने लगते हैं। ये जो वाक्य है वो पास्ट टेंस में है, ईडी देखिए लगा हुआ है। ये पास्ट पार्टिसिपल, पास्ट पार्टिसिपल बोलते हैं या फिर पास्ट इंडेफिनिट टेंस का रूल्स है। तो इसमें ईडी लगा हुआ है तो इससे पता चलता है कि ये पास्ट टेंस है। इफ यानी हम, वी यदि हम, आर आउट इन द फॉरेस्ट आर टू द फील्ड, यदि वी हम आर हैं, आउट यानी कि बाहर, इन द फॉरेस्ट यानी जंगल के बाहर हैं, अगर आर अथवा फील्ड यानी जब हम जंगल में होते हैं या फिर खेतों में होते हैं, ठीक है, तो वी कॉन्ट हियर आवर नेम शाउटेड बिकॉज इट टू फॉर अवे। वी यानी हम, कॉन्ट मतलब होता है नहीं सकते हैं, हियर यानी सुन सकते हैं, तो हम नहीं सुन सकते हैं आवर नेम अपने नामों को, शाउटेड चिल्लाते हुए, बिकॉज क्योंकि, मतलब जब हम खेत में होंगे या बाहर होंगे तो हम अपने नामों को चिल्लाते हुए नहीं सुन सकते हैं, क्योंकि इट इज़ टू फॉर अवे, क्योंकि ये बहुत दूर है। फॉर अवे का मतलब होता है बहुत दूर, ठीक है। बट लेकिन वी ऑलवेज हियर आवर म्यूजिकल नेम, लेकिन हम हमेशा हियर सुनेंगे आवर संगीतमय, म्यूजिकल का मतलब होता है संगीतमय नाम सुनेंगे, ठीक है। अगर हम खेतों में हैं तो हम अपना संगीतमय नाम सुनेंगे। ये खेतों और अगर पहाड़ों में आप जाते हैं तो ज़्यादातर पहाड़ों और घाटियों में होता है कि जैसे कि ये बोला जाता है कि जब आप वहाँ पे नाम बोलेंगे तो वो नाम टकरा के बहुत देर तक बहुत दूर से वापस आएगी। तो एंड पीपल हु आर नॉट फ्रॉम आवर विलेज कांट विशल आवर नेम्स, सो इट्स ए रेड्स वे फॉर अस टू कम्युनिकेट, ठीक है। तो एंड पीपल और लोग, हु जो, आर है, नॉट नहीं, फ्रॉम आवर विलेज जो हमारे गांव के लोग नहीं हैं, कैन नॉट विशल वो सिटी को नहीं बजा सकते हैं, या फिर आवर नेम मतलब हमारे नाम को धुनों में नहीं बजा सकते हैं, सिटी नाम की सिटी नहीं बजा सकते हैं। सो इसलिए इट्स सीक्रेट, यह एक रहस्य है, वे यानी कि तरीका है, रहस्यमय तरीका है, अस टू कम्युनिकेट टू मतलब उसको हमसे बात करने का ये एक रहस्यमय संवाद करने का एक तरीका है, ठीक है। वो विशल बजा के हमसे बात करने का तरीका ढूंढे हैं, तो ऐसे वो हमसे बात करते हैं। कॉम की मेन भाव विशल, 18 ट्राई इट बाया। तो कॉम की मेन भाव विशल करते हैं यानी कि ध्वनि बजाती हैं, 18 एक धुन, ट्राई इट बाया और बोलते हैं कि इसको बाया ट्राई करो यानी आजमाओ। बाया ट्राइड, अब बाया आजमाती हैं।
बट शी कुड नॉट विशल द ट्यून, लेकिन वो विशल को नहीं बजा पाती हैं, मतलब सीटी को नहीं बजा जाती हैं। वो कोशिश करती हैं लेकिन वो धुन नहीं बजा सकी। द कॉन्किमेनभा विशल्स आउट ए शॉर्टर ट्यून, तब कॉन्किमेनभा ने विशल बजाया आउट ए शॉर्टर ट्यून, एक छोटी सी धुन बजाई। ठीक है, उसके बाद कॉन्किमेनभा ने एक छोटी सी धुन बजाई। Whose name was that by asked? Mine, said Conkymenbha. You have two names, a full name and a short one that your friends use. Similarly, we have two tunes, a long one and short one. Whose यानी कि उसका नेम है, was था, नेम नाम, was था, that वह। ठीक है, तो वह किसका नाम था? बाया आक्ष, बाया ने पूछा। माइन मेरा, शेड कहा, कॉन्किमेनभा, कॉन्किमेनभा ने कहा कि मेरा नाम है। ठीक है, तो बाया ने पूछा कि ये किसका नाम था, तो कॉन्किमेनभा ने बोला कि मेरा। यू हैव टू नेम्स, यू यानी आपके पास, यानी आपका है, टू दो नाम, आपका दो नाम है। ए फुल नेम एक पूरा नाम, एंड ए शॉर्ट वन दैट एक छोटा नाम, दैट योर फ्रेंड्स यूज जो आपके दोस्त यूज करते हैं यानी बुलाते हैं, कहते हैं। सिमिलरली उसी तरह, वी हैव टू ट्यून्स हमारे भी दो धुन है, ए लॉन्ग वन एक लंबी, ए शॉर्ट वन और एक छोटी। एंड यू हैव अ थर्ड नेम लाइक माइन, और तुम्हारा एक तीसरा नाम भी मेरी तरह है, विथ वर्ड्स शब्द के साथ, सेड बाया ने कहा। करेक्ट सही, सेड कॉन्किमेनभा, कॉन्किमेनभा ने कहा सही। कैन आई हैव अ म्यूजिकल नेम लाइक योर्स टू, कैन यानी क्या सकता हूँ, आई हैव अ म्यूजिकल नेम क्या मैं एक संगीतमय नाम आपकी तरह बजा सकता हूँ। कॉन्किमेनभा शुक हर हेड, कॉन्किमेनभा ने अपने हेड को शुक करी यानी हिलाई। यू कैन ओनली हैव अ म्यूजिकल नेम इफ़ यू आर बॉर्न इन दिस विलेज। यू यानी आप, कह सकते हैं ओनली केवल, हैव अ म्यूजिकल नेम आपका संगीतमय नाम जो है तभी बच सकता है, इफ़ यदि यू आर बॉर्न यदि आपका जन्म इन दिस विलेज इस गांव में हुआ हो। ठीक है, तो आपका विलेज, आपका जन्म अगर इस गांव में हुआ है तो आप केवल म्यूजिकल धुन बजा सकते हैं। वेन ए बेबी इज बॉर्न, वेन जब ए बेबी एक बच्चे का जन्म होता है, द मदर लुक्स एट द चाइल्ड तो माता उस बच्चे को देखती हैं, एंड विशल्स और ध्वनि को, एंड ए सॉन्ग दैट और उस ध्वनि को जो आती है, इनटू हर हेड जो उसके दिमाग में जो ध्वनि आती है, धुन आती है, इट्स कॉल्ड ए सुर, उसी को सुर कहा जाता है। वी थिंक हम मानते हैं कि ऑफ सुर एज अ मदर्स लव सॉन्ग, जो सुर है वो माँ का प्रेम गीत है। देन तब द साउंड ऑफ अदर विशल्स एंड ट्यून्स फिल द विलेज, तब जो धुन है अदर विशल्स मतलब दूसरे सीटियों की जो धुन है, ट्यून्स और संगीत है, उससे पूरा गांव भर जाता है। सो बाया क्लोज हर आई एंड लिसन, इसलिए बाया ने क्लोज बंद कर लिया है, हर आईज अपनी आँखों को, एंड और लिसन सुनने लगी। ठीक है, तो बाया अपनी आँखें को क्लोज कर ली और सुनने लगी। देयर आर सो मैनी टून, यहाँ पे बहुत ढेर सारी ध्वनियाँ थी, एंड दे ऑल साउंड लाइक विशल्स और ये सभी एकदम सीटी की ध्वनियों के समान थी। फ्रॉम ए डिस्टेंस जो कि दूरी से आ रही थी, शी सेड उसने कहा। यस ए यूनिक ट्यून टू ईच पर्सन, यस हाँ एक यूनिक यानी कि अद्वितीय ध्वनि, फॉर ईच पर्सन हर व्यक्ति के लिए। दैट्स वाई क्योंकि कॉन्किमेनभा इज कॉल्ड, कॉन्किमेनभा कहे जाती हैं विशल विलेज। ठीक है, तो दैट्स वाई इसीलिए कॉन्गथोंग को विस्लिंग्स विलेज कहा जाता है, सीटी बजाने वाला गांव कहा जाता है। रिप्लाइड कॉन्किमेनभा, कॉन्किमेनभा ने उत्तर दिया। प्लीज टीच मी टू विशल योर नेम सेड बाया,
बाया ने कहा कि कृपया मुझे भी तुम्हारा नाम बजाना सिखाओ, तुम्हारे नाम की सीटी बजाना सिखाओ। आई विल ट्राई प्रॉमिस कौन की मिनभा। आई यानी मैं, विल करूँगा, ट्राई कोशिश, मैं कोशिश करूँगा, प्रॉमिस वादा किया, कौन की मिनभा, कौन की मिनभा ने वादा किया कि मैं कोशिश करूँगा। इस तरह से ये चैप्टर था। अगर आप लोगों को प्लीज़ हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करिए। हमेशा हम एक ना एक चैप्टर लेके आते रहते हैं, आपको कुछ सिखाने की कोशिश करते हैं, शायद आप कुछ सीख सकें और आपके बच्चे भी सीख सकें। तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें और लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपको किसी भी बुक का चाहिए है हिंदी PDF, हिंदी समझना, तो आप हमें बुक का नाम कमेंट करें। और अगर इस चैप्टर का आपको क्वेश्चन आंसर चाहिए तो उसको भी कमेंट करके बताएं। फिर हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।